ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਤੁਹਾਡੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਫੇਵਰਿਟ ਸ਼ੋ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਦੋ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨ ਆਏ ਨੇ ਉਹ ਘਰ ਵਸਾਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੋੜੀਆਂ ਉੱਪਰ ਵਾਲਾ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜਦਾ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਲੋਕ ਥੱਲੇ ਉਹਨਾਂ ਜੋੜੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਮਿਲਵਾਉਣ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂ ਬਿਲਕੁਲ, ਸਵਾਗਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਦੋ ਮੁੱਖ ਮਹਿਮਾਨਾਂ ਦਾ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨਛੱਤਰ ਸਿੰਘ ਵਿਚੋਲਾ ਜੀ ਤੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਨੇ ਰੱਬ ਨੇ ਬਣਾ ਦੀ ਜੋੜੀਆਂ ਮੈਰਿਜ ਬਿਊਰੋ ਤੋਂ ਅਸ਼ਵਨੀ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਦਾ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਓ ਸਵਾਗਤ ਤਾਂ ਫੇਰ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਧੀਏ, ਤੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਐਂ ਦੱਸ ਵੀ ਤੂੰ ਦੱਤਾਂ ਦੀ ਕੁੜੀ ਐ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। ਕਿਹੜਾ ਪਿੰਡ ਆ ਤੇਰਾ? ਜੀ ਮੈਂ ਸੁਨਾਮ ਤੋਂ। ਸੁਨਾਮ ਤੋਂ? ਫਿਰ ਤਾਂ ਤੂੰ ਉਹ ਦੀਪ ਸਿੰਘ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬੈਂਕ ਵਾਲਾ ਹੈ, ਜਾਣਦੀ ਹੋਵੇਂਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਡੈਡ ਦੇ ਦੋਸਤ ਨੇ ਜੀ। ਲੈ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਜਾਣਦਾ ਧੀਏ, ਦੇਖ ਲੈ ਤੇਰਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਕਰਾਊਂ, ਆਪਦੇ ਡਾਡੀ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੀ ਤੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ? ਮੈਂ ਕਰਾਉਂ ਤੇ ਰਿਸ਼ਤਾ, ਨਾਲੇ ਅੰਗੂਠੇ ਖਾਲੀ ਪਏ ਨੇ ਨਾ ਮੇਰੇ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਰੂਰ ਜ਼ਰੂਰ, ਪਰ ਪਲੀਜ਼ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਮੇਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਇੱਥੇ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਦੀ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈਣੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਯਾਦ ਕਰਾ ਦੀ ਜੀ। ਏਕਤਾ ਜੀ, ਇਨਕੀ ਨਾ ਯਹੀ ਬਾਤ ਬਹੁਤ ਖਰਾਬ ਹੈ, ਜੈਸੇ ਚੋਰੋ ਕੀ ਨਿਗਾਹ ਨਾ ਅਲਮਾਰੀਓਂ ਘਰੋਂ ਮੇ ਰਹਤੀ ਹੈ, ਇਨਕੀ ਨਿਗਾਹ ਲੋਗੋਂ ਕੇ ਧੀਓਂ ਪੁੱਤੋਂ ਮੇ ਰਹਤੀ ਹੈ। ਓਏ ਬਹਿ ਜਾ, ਓਏ ਧੀਓਂ ਪੁੱਤੋ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਵੱਡੇ ਲਹਿਰੇ ਗਾਗਰ ਨੂੰ, ਹਿੰਦੀ ਹਿੰਦੀ ਹੁੰਨਾ ਤੂੰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵੱਡਾ ਆਇਆ। ਬਾਜੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਜੌਬ ਹੈ, ਉਹ ਮੈਂ ਪਿੰਡ ਹੁੰਦਾ। ਓਏ ਬਹਿ ਜਾ, ਓ ਟਿੱਕੇ ਤੇਰੇ ਪ੍ਰੋਫੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਨਾਲੇ ਆ ਡੱਬੀ ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਮੈਂ ਹੋ ਉੱਥੇ ਮਾਰਨਾ, ਗੱਲਾਂ ਮਾਰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਓਕੇ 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 ਓਕੇ। ਅੱਛਾ ਅਸ਼ਵਨੀ ਜੀ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਰਿਜ ਬਿਊਰੋ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਵਾਤੇ ਨੇ? ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਸਿਸਟਮ ਦੇਖਣਾ ਪੜੇਗਾ ਇੱਕਤਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਅਭੀ ਦੇਖਤਾ ਹੂੰ ਜੀ। ਬਸ ਐ ਬੈ ਸਿਸਟਮ ਦੇਖਣਾ ਪੜੇਗਾ ਧੀਏ, ਪੋਟਿਆਂ ਤੇ ਇੱਥੇ ਆ ਦੇਖ, ਇੱਥੇ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਪੋਟਿਆਂ ਦੇ ਯਾਦ ਨੇ, ਜੱਟ ਨੂੰ 109 ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਾਏ ਨੇ ਮੈਂ, ਹਾਂ ਨਾਲੇ ਕੱਲੇ ਕੱਲੇ ਜਾਣੇ ਨਾ ਵਰਤ ਦਾਤੀ ਇਹਦੇ ਤੱਕ ਮੈਂ। ਓਕੇ ਓਕੇ, ਤੇ ਜੀ ਮੇਰਾ ਅਗਲਾ ਸਵਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਦੋਵਾਂ ਲਈ ਹੈ ਜੀ। ਹਾਂਜੀ, ਕਿ ਇੱਕ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਵਾਉਣ ਲੱਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਕੀ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਤੇ ਕਿਵੇਂ ਕਿਵੇਂ ਜਾਂਚ ਪੜਤਾਲ ਕਰਦੇ ਹੋ? ਇੱਕ ਤਾਂ ਜੀ ਹਮਨੇ ਨਾ ਉਹਨੀ ਇੱਕ ਵੈਬਸਾਈਟ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ www ਉੱਪਰ ਰੱਖ ਆਪਦੇ www ਨੂੰ, ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਕੱਛ ਜਬਾੜੇਗਾ, ਗੱਲਾਂ ਮਾਰਦਾ .com। वहाँ पे लड़के लड़के जिन्होंने अपनी शादी करवानी होती है वो अपनी डिटेल्स डालते हैं, अपनी फोटोज डालते हैं, अपने बारे में लिख के डालते हैं कि हमें कैसा लड़का या कैसी लड़की चाहिए, और हम उनका मैच करवा के उनकी बात जो है वो आगे चला देते हैं, उनकी शादी हो जाती है, ऐसा कुछ हम करते हैं। अच्छा नछत्तर जी, तुसी सब तो पहला तो धीए मैं मुंडिया के घरे जाके उन्होंने डंगर पशु देखते हैं भी वो किन्ने के पानी च ने। डंगर पानी में होते हैं? ओए डंगर नहीं डंगरा, उन्होंने टब्बर किन्ने के पानी च है। फिर मैं धीए उन्होंने मुंडे दियां देखदा है ਅੱਖਾਂ ਵੀ, ਕਿਤੇ ਉਹ ਨਸ਼ਾ ਪੱਤਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ, ਕਿਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੀਮ ਫੂਮ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦਾ। ਅੱਛਾ, ਇਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਹੈ ਨਛੱਤਰ ਜੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੁੜੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਮੁੰਡਾ ਜੀ ਅਫੀਮ ਖਾਂਦਾ? ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਧੀਏ, ਅਸਲ ਵਿਚੋਲਾ ਉਹੀ ਜਿਹੜਾ ਰੱਖੇ ਓਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਮੁੰਡੇ ਵਾਲੇ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲੇ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਦੇਖ ਭਾਈ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਛਾਂਪ ਦੀ ਥਾਂ ਤੇ ਪਾਵਾਂਗੇ ਕੜਾ, ਤੂੰ ਆ ਸਾਡਾ ਓਲਾ ਰੱਖ ਲੈ, ਆਪਾਂ ਰੱਖ ਲੈਨੇ ਆ। ਫਿਰ ਧੀਏ ਮੰਗਣੇ ਤੋਂ 10 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਵਿਆਹ? ਮਤਲਬ ਆਪਕੀ ਕੋਈ ਵੈਬਸਾਈਟ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਸ ਪਰ ਲੜਕੇ ਔਰ ਲੜਕੀ ਕੀ ਡਿਟੇਲ ਚੈੱਕ ਕਰਤੇ ਹੋ? ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈਗੀ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਹੈਗੀ ਹੈ। ਕੌਣ ਸੀ? ਹੁਣ ਮੁੰਡੇ ਕੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਨਾਈ, ਚੌਕੀਦਾਰ, ਗੁਰੂ ਘਰ ਦਾ ਭਾਈ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਅੱਜ ਤੱਕ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਾਏ ਕਦੇ ਐਦਾਂ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਆਈ ਹੋਵੇ? ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ਿਕਾਇਤ। ਐਸੇ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੋ? ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਬਾਤ ਪੇ ਲੋਕ ਆਫਿਸ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਅਭੀ 4 ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਬੁੱਢੀ ਆਫਿਸ ਮੇ ਆਈ, ਉਸਕੇ ਬੇਟੇ ਕੀ ਮੈਨੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਵਾਈ ਥੀ ਪਹਿਲੇ, ਤੋ ਆ ਕੇ ਬੋਲਤੀ ਹੈ ਵੋ ਸਾਥ ਮੇ ਕੱਦੂ ਕਾ ਪਤੀਲਾ ਲੈ ਆਈ, ਵੋ ਬੋਲੀ ਕਿ ਦੇਖ ਲੈ ਕੈਸੀ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਵਾਈ ਹੈ, ਉਸਕੋ ਤੋ ਕੱਦੂ ਬਨਾਨਾ ਨਹੀਂ ਆਤਾ, ਐਸੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ। ਦੇਖ ਲਓ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਅਸ਼ਵਨੀ ਜੀ। ਔਰ ਕਿਆ ਜੀ, ਐਸੀ ਐਸੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤੇ ਆਤੀ ਹੈ ਜੈਸੇ ਕਿ ਲੜਕੀ ਹਮਨੇ ਬਣਾਈ ਔਰ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਕੱਦੂ ਬਨਾਨੇ ਵਾਲਾ ਸੌਫਟਵੇਅਰ ਹਮ ਡਾਲ ਲਾਂਗੇ। ਅੱਛਾ ਨਛੱਤਰ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਆਈ ਹੋਵੇ? ਆਇਆ ਧੀਏ, ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਵਾਲਾ ਡੰਗੇ ਡਾਕਟਰ ਹੈ ਜੈਬਾ, ਉਹਦੇ ਮੁੰਡੇ ਦਾ ਮੈਂ ਸਾਕ ਕਰਾਇਆ ਸੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਲਾਂਭਾ ਆ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਾਡੀ ਬਹੂ ਨਾ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਫੋਨ ਤੇ ਲੱਗੀ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਆ ਕੀ ਟਿਕਟੌਕ, ਚਲੋ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ ਕਲੇਸ਼ ਜਿਹਾ ਬੰਦ ਹੋ ਗਿਆ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਬੁਲਾਉਣੋਂ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹਟਦੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਕੋਈ ਨਾ ਭਾਈ, ਹੈ ਨਾ ਮਹੀਨਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲਓ, ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਇਲਾਜ ਕਰਦੇ ਆ। ਫਿਰ ਮਹੀਨੇ ਬਾਅਦ ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ? ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਧੀਏ, ਉਦੋਂ ਬਾਅਦ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਟੱਬਰੀ ਟਿਕਟੌਕ ਤੇ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਚਲੋ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਘਰ ਦਾ ਕੰਮ ਵਧੀਆ ਚੱਲੀ ਜਾਂਦਾ, ਦਾਤੇ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਹੋ ਗਈ। ਅੱਛਾ ਨਛੱਤਰ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਵਾਉਂਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ। ਐਡਾ ਕ ਹੁੰਦਾ ਧੀਏ, ਐਡਾ ਕ ਜਾਨੀ ਕਿ ਪੀੜੀ ਤੇ ਬੈਠਾ ਐਡਾ ਕ ਲੱਗਦਾ ਸੀ। ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਦੱਸੋ
कि पहले दे रिश्तियां दे विच ते आज दे रिश्तियां दे विच थानू की फर्क नजर आंदा? बहुत फर्क है ती, ए बड़ा फर्क है। देख पहला ना तो कुड़ी मुंडे नू देखदी ती, ना मुंडा कुड़ी नू देखदा ती। एदा ब्याह तो बाद ही पता चलदा ती भी आ की निकल आया। हुण साथीए आ वही उत्या पिया है। परिवार दे मिलण तो पहला मुंडा कुड़ी ओह कॉफी वाली दुकान ते बैठे हुंदे ने। पहला जिहड़ा बचोला हुंदा ती इह मुंडा कुड़ी नू लभ के रिश्ते कराउंदा ती, ते अज कल जिहड़े मुंडा कुड़ी ने पहला मिल लैंदे ने बचोलियां नू बाद च लभदे फिरी जांदे ने। इन्ना फर्क आ गया ती। बिल्कुल सर, मैं आपकी बात से बिल्कुल सहमत हूं। एकता जी, मेरे साथ भी एक ऐसा किस्सा हुआ था 2 साल पहले। मैं ना किसी का रिश्ता करवा रहा था, मैंने लड़की को बुलाया और लड़की को बुलाया। ओए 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 ओए, दो है लड़कियां हो गया है और ये हंसना रिश्ता गलत होता है। सॉरी सॉरी एकता जी, इट्स माय मिस्टेक। लड़के को बुलाया। हाँ। शक्कर जी, ऐसे रिश्ते हो जाते हैं। मेरी खुद की बात शंकर के साथ चल रही है। जा ओए परा तू। शंकर अश्विनी जी, तुसी किते ओ लीव द शंकर। मैंने लड़के को बुलाया। हाँ। और लड़की को बुलाया, वहां जाके पता चला कि लड़का और लड़की 2 साल पहले आपस में फेसबुक पे चैटिंग कर चुके हैं और 2 साल पहले आपस में ब्याह तो पहला ठीक नहीं होता कट करने नु जी। हां, आपस में एक दूसरे को जानते थे। मैं जस्ट नॉर्मल बोल रहा था और उन्होंने मुझे बोला कि अगर एक दूसरे को जानते हैं तो वहां में मैरिज ब्यूरो की क्या जरूरत है। मुझे वहां से निकाल दिया, फीस मर गई मेरी सारी। ओए होए होए होए, नस्कियान हो गया। ओए जी, बहुत ज्यादा हो गया। ओके ओके ओके, अब हम आगे गल करते हैं, ठीक है? पर कोई शंकर के बारे में नहीं पूछेगा मेरे से। ए भी ठीक है, बंदे की पर्सनल लाइफ भी होती है सर। आपका भी कोई होगा अगर कनार जनरल? पर हां हट वे तू। सॉरी सर, नो मोर शंकर एंड नो मोर अश्विनी। जा नो मोर कनार, शंकर अश्विनी मैं हूं। आप प्लीज इस टॉपिक ने हुन इत्थे छड़िए ते अपने इंटरव्यू नु आगे बढ़ा सकते हैं। हां हां हां, ओके। तो हुन मेरा अगला सवाल ए है कि मेनू ए दसो कि जद थाडे कोल कोई कस्टमर आंदे ने। ओह माय गॉड, एकता जी हम ऐसा गलत काम नहीं करते, क्यों नहीं छत्र जी? पता नहीं। अश्विनी जी, अपनी सोच नु प्लीज सही रख दिया ना। मेरा क्वेश्चन पहले पूरा सुनो फिर बोलो। बोलिए। मेनू ए दसो कि जद कोई कस्टमर थाडे कोल आंदे ने ते ओ थाडे अगे लड़के की डिमांड रख देता है। आप शंकर को भूल गए शायद। कैसे जाऊं सर, आपका भी गांव में कोई होगा नक्षत्र जनरल? ओ तेरे तेरे मां चंड मारनी है ओए। ओ बस बस, तुसी दोवे फिर शुरू हो गए। प्लीज अश्विनी जी, अपने शंकर उन्हें थोड़ी देर लिए भूल जाओ, इस इंटरव्यू दे विच हीरो। इंटरव्यू दे दूंगा लेकिन शंकर को नहीं भूलूंगा। अश्विनी जी, हु इज शंकर? आप अपना सवाल पूछिए। बेटर ना। ओके, किस किस चीज की डिमांड रखते हैं थोड़े को लाके? मान लो मुंडे वाले आ गए। एकता जी, ये अलग अलग एज ग्रुप के अलग अलग डिमांड होती है। मान लीजिए कि हमारे पास जो लड़का आता है उसकी उम्र है 20 से लेके 26 साल तक, तो वो हमारे पास डिमांड रखता है कि उसको लड़की चाहिए फॉरन की, कैनेडा की, फॉरन लड़की की डिमांड वो रखता है ताकि उसके साथ बाहर जा सके। और अगर हमारे पास जो लड़का आता है उसकी उम्र है 30 से 35 साल तक की, तो वो हमें बोलता है कि उसको घरेली लड़की चाहिए, कोई शूटेड चाहिए, कोई तलाकशुदा चाहिए, कोई विधवा चाहिए। अब हम अगर उसको विधवा चाहिए होती है तो हम ऑर्डर पे विधवा तो नहीं करवा सकते किसी को, लेकिन तलाकशुदा तो करवा ही सकते हैं, तो वो भी हमारा जो काम साथ में चलता रहता है। हाँ जी जी। ओ शंकर सिंह। अश्विनी सर। ओ चल ठीक है अश्विनी, तू मैनू एक गल दस, भी जे कोई मेरा हमराज है भला तेरे कोले, फिर उन्हें केड़ी उम्र दी कुड़ी दी दस पाओगे? जी सर, आपकी उम्र वाले भी कस्टमर हमारे पास आ जाते हैं, फिर हम उनको लड़की नहीं देते, हम उनको देते हैं धक्के। ओ चल मान ला धक्के भी देते, ओ यार जे धक्के खान तो बाद भी हो जद करी गया फिर सर हम शमशान घाट में जाते हैं और किसी बुड्ढी की लाश उठा के लाते हैं और उसके साथ उसकी शादी कर देते हैं, क्योंकि बिकॉज 2 दिन बाद तो वो भी लाश बन जाएगी। ओ पर असी एवें नहीं करदे। ओके सर, असी तां उन्हां दे भी ब्याह कराते जिहड़े कहदा सहारा लै के खड़े हुंदे सी। पर सर उनकी शादी करवा के क्या फायदा? ओए उन्हूं ना हुंदा होवे यार, किसे नूं तां फायदा हुंदा हो? ये बलगर बात कर रहे हैं। वेरी वेरी बैड। नक्षत्र जी प्लीज थोड़ा जा सामना उधर देखो, काफी लोग तानो देख रहे ने। बिल्कुल। सो प्लीज थोड़ा ध्यान देना जी। मैं ताती ये कुछ गलत कही नहीं हैगा। पर सही भी तो नहीं कहना तुसे। सही होती थी ये हुण प्लीज की दसा? नहीं प्लीज थोड़ा सामना। ठीक है। अच्छा नक्षत्र जी, मैं तुसे ए दसो कि थोड़े व्याह नु किन्ने साल हो गए ने? बताइए।
ਲੈਤੀ ਇਹ ਹੁਣ ਤੂੰ ਐਂ ਦੇਖ ਲਾ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਵਿਆਹ ਕਰਾਤੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਾਲ ਵੀ ਦੇਖ ਲਿਆ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕੁੱਤੇ ਨੇ ਵੱਡੇ ਵੀ ਮੈਂ ਆਪ ਵਿਆਹ ਕਰਾਵਾਂ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਅਸ਼ਵਨੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੰਕਰ ਰਿਮੈਂਬਰ हम सिर्फ कुएं धक्का दे सकते हैं हम खुद कुएं में नहीं कूदते हाँ। अश्विनी जी तुम घूम घुम आके फिर अपने शंकर कॉलेज पहुंच गए हो जाना पड़ता है चलो लीव इट पर मैं ये दसो ये तो गल गलत है जी तुम आप विआह नहीं करवाया पर पूरी दुनिया का विआह करवाते हो लोग हमारे पास आते हैं तभी तो करवाते हैं हम कौन सा किसी की जबरदस्ती मुंडी पकड़ के उसके फेरे कर देते हैं नाले ती ए कोई जरूरी थोड़ा भी जेड़ा रस्सा बनावे हो फाहा भी लवे ए किसी किताब च थोड़ा लिखा है बिल्कुल सर किसी किताब में नहीं लिखा मैंने सारी किताबें पढ़ी हैं ओ शुक्र ओए तू शंकर नु छड़ के कुछ और भी पढ़े है जी हां अच्छा अश्विनी जी, जी मैं थानू एक सवाल पूछना चाहनी हां जी जी हो सकता है थोड़ा फनी होवे या थानू गुस्सा आए सो नहीं नहीं पूछ पूछ आई एम सॉरी पहले गुस्सा नहीं ए जेड़े थोड़े दंद ने ए जन्म तो एदा या थोड़े ना कोई हादसा होया सी मैं बात बता दूं अभी मैं पहले क्या बुरा ना मुने आई एम रियली सॉरी जी जी मैं बता रहा हूं असल में जब मैं पैदा हुआ था मैं नॉर्मल था बिल्कुल नॉर्मल था उसके बाद जब मैंने इस मैरिज ब्यूरो के धंधे में आया तो मैं लोगों की शादी करवाता था एक दफा क्या हुआ कि लड़के वाले आ गए और लड़की वाले शाम तक नहीं आए तो लड़के का बाप था जो पहलवान था बॉक्सिंग करता था उसको गुस्सा आया उसने मेरे को ऐसे पकड़ा टेबल पर बिठाया और ऐसे मुक्का मारा मेरे को लेकिन मैं भी स्ट्रांग था बहुत ज्यादा स्ट्रांग था मेरा एक भी आंसू नहीं बाहर आया लेकिन ये दांत आगे बाहर और ये दांत हाथी वाले हैं दिखाने के और खाने के और ये सिर्फ दिखते हैं खाता पिछले वाले से मैं तो लगता है थोड़े दोवां करके ना मेरा जो 2 किलो का खून वध ही गया बढ़ गया बहुत बढ़िया बहुत मजा आ रहा है जी ते आगे बढ़ते हैं अपने इंटरव्यू के विच ठीक है जी ते मेरा अगला सवाल ये है मैरिज ब्यूरो बंद करो बचोलियां दा नाश करो मैरिज ब्यूरो बंद करो बचोलियां दा नाश करो हेलो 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 वीर जी तुसी कौन मैडम जी मैं दुखी पति दुनिया का प्रधान नथू सिंह ते मैं इत्थे आया अपनी आवाज दुनिया तक पहुंचाने दे लई ओ तू इत्थे किवें आ गया ते जी बड़ा चवल बंदा जी मैं जिथे जिथे रिश्ते कराउणा उत्थे आ जांदा आपदियां चवलां मारने हे ओ मैं छोटी दुकान बंद कराउणी आ अज ओ शुक्र है मेरी दुकान नहीं ओए दुकान दा तेरी बंद हो ऐसे कैसे बंद होगी मैं इसके मुंह पे लैपटॉप उठा के मारूं ओ एक मिनट एक बंदे नु बोलन दा मौका तो दियो नथू जी तुसीं आराम नाल दसो गल की मैडम जी मैं दुखी पति यूनियन का प्रधान ते असी मुहिम चलाई है एहे जे लोकां दे खिलाफ ए भोले भाले मुंडियां दा ब्याह करा के उहनां नूं ठगदे आ सिर्फ चंद रुपईआं ते आ चंद छापां पिछे ओए चंद भांदिया टेसणा भला किसे दा रिश्ता करा के भी किसे दी जिंदगी खराब होई है मेरी हुई आ मैडम जी मेरी जिंदगी खराब हुई आ मैडम जी मेरी हुई आ जिंदगी खराब मेरी मेरे घरे चल के देखो ओ मेरियां पुरानियां फोटोआं देखो पहलां तां सी मैं ਰਿਤਿਕ ਰੋਸ਼ਨ ते हुण बन गया मैं ਰਕੇਸ਼ ਰੋਸ਼ਨ आ देख लो जी मेरे तो टेंशन से बाल भी चढ़ गए भाई तो पहले ये बता तेरी समस्या क्या है शादी या हेयर फॉल ओ शादी दा ना ना लई मेरे कोलो शादी दा पर नथू जी व्याह ते शादी ये तो दो रूहां दा मेल हुंदा ना जी नहीं नहीं एकता जी यहां पे आप गलत है एक रूह मेल होती है एक फीमेल होती है फिर उनमें कुछ होता है मैडम जी कोई मेल मूल नहीं हुंदा रूहां दा मेनू तो जी ये पता लग्या कि ब्याह तो बाद रूहां नु तां पटक नहीं लगदी आ औरत तो एक दिन रोंदी आ ते मर्द मर्द हर रोज रोंदा मैं ता जी हुण भी अपने किते मैरिज दे सर्टिफिकेट लेके बैठ जांदा सर्टिफिकेट ओ क्यों जी मैं ता जी उहनां दी एक्सपायरी डेट लभदा भी किथे आ एक्सपायरी डेट देखो जी जे ता मैं ज्यादा बोलना ता कहूं ले तू ता बोलनो नहीं हटदा जिते मैं घट बोला ता कहूं तेरे मुंह च घुगनियां पाईयां ते जे मैं कम तो जल्दी पहुंच जा ता कहूं अज तो आ भी गया ते जे लेट होवा ता कहूं बे तू किथे सी आया क्यों नहीं ओ सुडला तू जनानी तो दुखी है तेरे पास से अपा दूजी जनानी लभ ले मेरे यारा आपकी ढूंढेंगे आपका रिश्ता मैं करवाऊंगा नहीं मैं कराऊंगा नहीं, नहीं इसने इंस्टाग्राम पे बहुत गंदी गाली लिखी है इसका रिश्ता मैं करवाऊंगा और नहीं यार मैं कराऊंगा ठीक है ऐसा करो इसको मैं रख लेता हूं इसकी बीवी को आप रख लीजिए हां रिश्ता आप करवा दीजिए ठीक है एकता जी एक ताजा रिश्ता है आपके लिए आपको ये चलेगा ओए तो भौंकना पता इसके फायदे बहुत है थोड़ा गंजा देखिए मसाज करेंगे तो तबले की आवाज आएगी तू मुंह बंद कर ला अपना बहुत ही बकवास ना कर बंद नहीं हो सकता दांत बाहर है जूते लाके मारा तेरे मुंह ते ਪੌਂਕੀ ਜਾਂਦਾ ਜੋ ਮੂੰਹ ਚਾਂਦਾ ਸਹੀ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਹੈਗੀ ਬਦਤਮੀਜ਼ ਹੋ ਵੱਡੇ ਆਏ ਰਿਸ਼ਤੇ ਕਰਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦਫਾ ਹੋ ਜਾ ਇੱਥੋਂ ਤਾਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਖਤਮ ਸਮਝੇ ਹਾਂਜੀ ਖਤਮ ਸਮਝੇ ਚੱਲੇ ਛੱਤਰ ਜੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ ਸੋ ਉਮੀਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਦੇ ਐਪੀਸੋਡ ਦੀ ਗੁਸਤਾਖੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ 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 ਪਸੰਦ ਆਈਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਅਗਲੇ ਐਪੀਸੋਡਸ ਦੇਖਣ ਲਈ RR ਰਿਕਾਰਡਸ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ ਤੇ ਨਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਬੈਲ ਆਈਕਨ ਦਾ ਬਟਨ ਦਬਾਉਣਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ ਵੈਸੇ ਮੈਡਮ ਜੀ ਪੂਰੇ ਬੰਬ ਲੱਗ ਰਹੇ ਤੁਸੀਂ ਆ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਚ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਤੂੰ ਖੂਬਸੂਰਤੀ ਦੀ ਤੋਹੀਨ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਸੱਜਣਾ ਦਿਲ ਮਿਲੇ ਜੀ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਇਹ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਵੀ ਬਹੁਤ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ ਬਾਬੇ ਨੰਬਰ ਤਿਆਰ ਰੱਖ ਸੈੱਟ ਹੋਈ ਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਲ
ਪਿਆਰ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਵੇਲੇ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦਾ ਪਿਆਰ। ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਜੰਡ ਥੱਲੇ ਆਰਾਮ ਕਰਦਾ ਸੀ ਤਾਂ ਪੜਦਾ, ਉਹ ਖਬਰੇ ਅਗਲਾ ਹਰਕਤ ਹੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਕਰਦਾ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦਾ ਵੱਡੇ ਬਿਨਾਂ ਸਰਦੀ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਦਿਲ ਮਿਲੇ ਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਦੱਸੋ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਸਵਾਲਾਂ ਦਿਲ ਮਿਲੇ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਾ। ਇੱਕੋ ਜੀ ਮਾਰੋ ਇੱਕ ਦਾ ਸਵਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਮੂੰਹ ਤੇ। ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਇੱਕ ਆਸ਼ਕੀ ਦੇ ਕਰੀਅਰ ਦਾ ਕੋਈ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕਿੱਸਾ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੋਨੋਂ ਹੀ ਸੁਣਾਓ। ਉਹ ਸਾਡੇ ਕਿੱਸੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਕਿੱਸੀਆਂ। ਮੈਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਮਸ਼ੂਕ ਮੇਲਾ ਦੇਖਣ ਗਏ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਚੰਡੋਲ ਝੁੱਟਣ ਲੱਗੇ ਉਹਦਾ ਸਿਰ ਘੁੰਮਣ ਲੱਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਚੱਲਦੇ ਚੰਡੋਲ 'ਚ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਗੋਲੀ ਵਾਲਾ ਬੱਤਾ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਕੁਜੀ, ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਮਸ਼ੂਕ ਨੂੰ ਸੁੱਖ ਦਾ ਸਾਂ ਆਇਆ। ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਇਸ਼ਕਾ।